Assalamualaikum. I welcome you to the online classes of Junior Public School and College Sahibal. I am Abdul Rahman, Subject Specialist English. Let's start our today's lesson. Today we are going to study Book 2, Chapter Number 5 on Destroying Books, Exercise Part 2. First of all, we are going to have our learning objectives. First learning objective is, by the end of the lesson, the learners will be able to understand all the important points of the lesson. Our second learning objective is, the learners will be able to write precise answers of the questions other than the exercise of the lesson. And our last learning objective is, learners will be able to find out the synonyms of the important words of the lesson. Now, let's have a view of main points of the lesson on destroying books. First, we are going to have some information about the author or writer. The name of the writer is Sir John Scolling Squires. He was a British writer, poet, historian, and critic. The most notable thing about him that he worked as editor of the London Mercury, a major literary magazine between the world wars. The next information about the author is, he was the editor of the New Statesman, a British political and cultural magazine. And he was knighted in 1933. He wrote a book with the name of Books in General, and its first series was published in 1918. Now come some important points about the lesson. Type of the books the British people sent to the soldiers. The author wanted to destroy his books. The method he adopted to destroy his books. His venture of going out at night to throw the books into the river. Interesting scene when he saw the policeman and his nervousness. He finally mustered up his courage to throw the books. And the last important point of the lesson is his feelings about the books after throwing them into the river. Now let's have a view of the short questions and answers which are other than the exercise of the lesson. Our first question is, how does the writer comment on the oddest things presented to the troops? कि मुसन्निफ ने उन किताबों पर अजीबोगरीब किताबों पर जो कि बरतानवी लोगों ने फौजियों को भेजी थी उन पर क्या तबसरा करता है क्या राय देता है एंड द आंसर इज द राइटर कॉल्स दीज थिंग्स इनडिजेस्टिबल इनडिजेस्टिबल मीन अनअंडरस्टैंडेबल मुसन्निफ जो है उन किताबों को ऐसी किताबें करार देता है जो कि हजम होने वाली नहीं है मतलब समझ आने वाली नहीं है ही सेज दैट इट मे बी अ चांस दैट दीज थिंग्स गॉट इन टू पार्सल बट मैनी पीपल यूटिलाइज द अपॉर्चुनिटी वो कहता है कि ऐसा हो सकता है कि ये तमाम किताबें जो हैं इतफाकी तौर पर उन पार्सल्स का हिस्सा बन गई हों लेकिन बहुत सारे लोगों ने इस मौका से भी फ़ायदा उठाया कि वो उनसे छुटकारा पा लें सेकेंड क्वेश्चन इज What does J.C. Squire mean by the phrase non-bookish people? कि मुसन्निफ J.C. Squire जो हैं उनका इस जुमले से क्या मुराद है कि non-bookish people कि वो लोग जो किताबें पढ़ना नहीं चाहते The answer is the non-bookish people are those people who do not study books. Non-bookish people ऐसे लोग होते हैं जो कि किताबों का मुताला नहीं करते They love books for the sake of display only. वो सिर्फ और सिर्फ किताबों से इस मकसद के लिए मोहब्बत करते हैं ताकि वो उनकी नुमाइश कर सकें दे वॉन्ट टू डेकोरेट देयर शेल्व्स विद न्यू बुक्स और वो लोग अपने कमरों में अपने घरों में जो उनकी शेल्व्स हैं उनको नई किताबों से सजाना चाहते हैं क्वेश्चन नंबर 3 द राइटर सेज दैट ही गॉट विद इन द शेडो ऑफ द रोप इन डिस्ट्रॉइंग बुक्स व्हाट डज ही मीन मुसन्निफ कहता है कि वो किताबें तल्फ करने के दौरान उसने अपने आप को
मौत का जो साया है उसमें वो ले गया. व्हाट डज ही मीन, उसका मतलब क्या है? एंड द आंसर इज, इट मीन्स दैट वाइल डिस्ट्रॉइंग द बुक्स ही हिमसेल्फ गॉट नियर हिज डेथ. इसका मतलब है कि किताबों को तल्फ करने के दौरान उसने अपने आप को मौत के बहुत करीब ले गया. टू बी विद इन द शेडो ऑफ द रोप मीन्स टू बी वेरी नियर द हैंगिंग रोप. फांसी के फंदे के साए के अंदर होना से मुराद ये है कि वो अपने आप को फांसी के फंदे के करीब ले गया या अपनी मौत के करीब ले गया. आवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 4. व्हाई आर पीपल रिलक्टेंट टू थ्रो अवे बुक्स. रिलक्टेंट मीन हेजिटेंट, हिचकिचाने वाले, कि लोग जो हैं वो किताबों को फेंकने में क्यों हिचकिचाते हैं. एंड द आंसर इज, मैनी पीपल आर वेरी रिलक्टेंट टू थ्रो अवे बुक्स बिकॉज दे कांट मेक एनी डिफरेंस बिटवीन बैड बुक्स एंड गुड बुक्स. बहुत सारे लोग किताबों को फेंकने में बहुत हिचकिचाते हैं क्योंकि वो अच्छी और बुरी किताबों में फ़र्क ही करना नहीं जानते. क्वेश्चन नंबर 5. What simile of animal has the writer used about destroying the books? मुसन्निफ ने किताबों को तल्फ करने के बारे में कौन से जानवर की तशबीह दी है? The answer is, the writer has used the simile of a cat. मुसन्निफ ने एक बिल्ली की तशबीह जो है वो इस्तेमाल की है. It is usually difficult to kill cats. और ये अमूमी बात है कि बिल्लियों को मारना जो है बहुत मुश्किल काम है. It is hard to find a proper scaffold for them. और उनके लिए कोई मुनासिब फांसी का फंदा या तख्ता तलाश करना भी मुश्किल काम है. सो इज़ द केस विद द बुक्स. और ऐसा ही मामला किताबों के साथ है. दे लाइक कैट्स आर नॉट ईजी टू बी डिस्ट्रॉयड. और वो किताबें जो हैं वो भी बिल्लियों की तरह जो है उनको तल्फ करना या ज़ाया करना जो है वो इतना आसान काम नहीं है. क्वेश्चन नंबर 6. एट वट टाइम डिड द राइटर प्रोसीड आफ्टर ही हैड डिसाइडेड टू थ्रो द बुक्स इन टू द रिवर. मुसन्निफ ने किताबों को दरिया में तल्फ करने का फैसला करने के बाद अपनी कार्रवाई का आगाज किस वक़्त किया, किस टाइम किया? एंड द आंसर इज, इट वॉज मिड नाइट. ये आधी रात का वक्त था. ही स्टेप्ड इनटू द स्ट्रीट. वो गली में गया. इट वॉज ब्लोइंग कोल्ड. ठंडी हवा चल रही थी. द स्काई वॉज फुल ऑफ स्टार्स. आसमान सितारों से भरा हुआ था. द लैम्प्स वर थ्रोइंग देयर लॉन्ग ग्लीम्स अक्रॉस द रोड. ग्लीम्स रेस. और लैम्प जो थे वो सड़क के पार तक अपनी लंबी लंबी शुआएं फेंक रहे थे. क्वेश्चन नंबर 7. वाई वॉज द राइटर नॉट सीरियसली फ्राइटेंड टू सी द पोलिस मैन दो ही वॉज ट्रेम्बलिंग स्लाइटली. कि मुसन्निफ जो था अगरचे उसने पुलिस वाले को देख लिया था तो वो बहुत ज़्यादा घबराया हुआ क्यों नहीं था, अगरचे वो थोड़ा कांप रहा था. एंड द आंसर इज, ही वॉज नॉट सीरियसली फ्राइटेंड बिकॉज ही न्यू ही कुड बियर अ सर्च. वो बहुत ज़्यादा डरा हुआ नहीं था क्योंकि वो जानता था कि अगर पुलिस वाला उसकी तलाशी लेता है तो वो उसे तलाशी दे सकता था. ही वॉज कैरिंग द ओल्ड बुक्स ऑफ पोएट्री एंड नो वन कुड ब्लेम हिम फॉर स्टीलिंग सच रबिश. वो अपने साथ शायरी की पुरानी किताबें ले जा रहा था और कोई भी शख्स उस पर ये इल्ज़ाम नहीं लगा सकता था कि उसने ऐसा कूड़ा करकट या कबाड़ जो है वो चुराया था. हाउएवर ही फेल्ट अनईजी, ताहम उसने कुछ बेचैनी महसूस की. क्वेश्चन नंबर 8. डिड द पुलिस मैन एक्विट द राइटर और अरेस्ट हिम. एक्विट रिलीज और लेट हिम गो. कि क्या पुलिस वाले ने मुसन्निफ को गिरफ्तार किया या उसे जाने दिया? एंड द आंसर इज, द पुलिस मैन डिड नॉट अरेस्ट हिम. पुलिस वाले ने मुसन्निफ को गिरफ्तार नहीं किया. दो ही वॉज क्लियर्ड बाय द पुलिस मैन ही ट्राई टू अवॉइड इंक्रीजिंग हिज स्पीड. अगरचे पुलिस वाले ने उसको जाने दिया तो उसने अपनी रफ्तार जो है उसको बढ़ाने से जो है वो बचा या उसको उसने गुरेज किया. बिकॉज क्योंकि द राइज ऑफ स्पीड माइट हैव अराउज द डाउट ऑफ द पुलिस मैन. क्योंकि अगर वो अपनी रफ्तार बढ़ाता तो इससे पुलिस वाले को शक हो सकता था या पुलिस वाला शक में पड़ सकता था. क्वेश्चन नंबर 9. वट थॉट फ्लैश्ड और केम इन टू राइटर्स माइंड वेन ही वॉज रेडी टू थ्रो द बुक्स इन टू द रिवर. जब मुसन्निफ
किताबों को दरिया में फेंकने के लिए तैयार था, तो उसके जहन में क्या बात आई, क्या ख्याल आया? एंड द आंसर इज ही फियर्ड दैट सम पीपल वुड हियर द स्प्लैश एंड कम टू सीज हिम। उसे इस बात का डर था कि कुछ लोग जो हैं वो किताबों के थैले को पानी में फेंकने की जो आवाज़ है उसको सुनेंगे और उसे आकर पकड़ लेंगे। सीज मीन कैप्चर और कैच। दे वुड नॉट बिलीव दैट ही हैड थ्रोन द बुक्स ऑफ पोएट्री इनटू द रिवर एट दिस टाइम ऑफ कोल्ड नाइट। वो इस बात पर यकीन नहीं करेंगे कि मैंने इतनी सर्द रात के इस पहर या इस वक्त दरिया में शायरी की किताबें फेंकी थी। दे वुड थिंक दैट इट वॉज अ बेबी, और वो ये सोचेंगे, ख्याल करेंगे कि ये कोई बच्चा था जो मैंने दरिया में फेंका। क्वेश्चन नंबर 10। फ्रॉम विच पार्ट ऑफ द ब्रिज डिड द राइटर थ्रो हिज बुक्स। मुसन्निफ ने पुल के कौन से हिस्से से अपनी किताबें दरिया में फेंकी? एंड द आंसर इज ही वेंट टू द फर्स्ट ऑफ प्रोजेक्टिंग सर्कुलर बे इन द मिडल ऑफ द ब्रिज। वो पुल के वस्त में बाहर को निकले हुए पहले गोल जंगले की तरफ गया। नेल्ट ऑन द सीट, और वो उस जंगले के ऊपर जो निशिस्त थी उस पर झुक गया। एंड फाइनली थ्रू द बुक्स इन टू द रिवर, और आखिरकार उसने उन किताबों को दरिया में फेंक दिया। और नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11। हाउ डिड द राइटर फाइनली थ्रो हिज बुक्स। मुसन्निफ ने आखिरकार अपनी किताबें कैसे फेंकी, दरिया में कैसे फेंकी? एंड द आंसर इज He took a heave and dropped the sack sheer. Heave mean to have a long breath. उसने क्या किया? उसने एक लंबी आह भरी, लंबी सांस ली and dropped the sack sheer. और उसने वो किताबों का थैला सीधा या अमूदी दरिया में फेंक दिया। There was a loud splash, then silence fell again. और कहता है कि फिर वहां पर एक जोरदार आवाज आई और फिर खामोशी छा गई। No one came there to arrest the writer. कोई भी शख्स मुसन्निफ को गिरफ्तार करने के लिए नहीं आया। फाइनली ही रिटर्न, और आखिरकार वो पलट आया, लौट आया। क्वेश्चन नंबर 12। हु इज द राइटर ऑफ द एसे ऑन डिस्ट्रॉइंग बुक्स एंड व्हाट इज द थीम ऑफ द आर्टिकल। मजमून किताबों को तल्फ करने पर कि मुसन्निफ कौन है और इस आर्टिकल का जो है वो थीम क्या है, खुलासा क्या है। आंसर इज जेसी स्क्वायर इज द राइटर ऑफ द एसे ऑन डिस्ट्रॉइंग बुक्स। किताबें तल्फ करने पर मजमून के मुसन्निफ जो है उनका नाम जेसी स्क्वायर है। द थीम ऑफ द लेसन इज दैट वी शुड नॉट फील फियर इन एनी सर्कमस्टांसिस। इस मजमून का, इस सबक का जो मौजू है या उसका जो लुब लबाब है, थीम है, वो ये है कि हमें किसी भी किस्म के जो हालात हैं उनमें खौफजदा नहीं होना चाहिए। Unreasonable fear may create difficulties for us. गैर मुनासिब डर या खौफ जो है वो हमारे लिए मुश्किलात पैदा कर सकता है। We should take courage to face the hardship of life. और हमें जिंदगी की जो मुश्किलात हैं उनका सामना करने के लिए हौसला करना चाहिए। And our last question, question number 13. Name some books which were thrown into the river by the writer. कुछ किताबों के नाम बताएं जो कि मुसन्निफ ने दरिया में फेंकी। And the answer is Ode to Diana, Sonnet to Ethel, Dramas on the Love of Lancelot, Stanzas on the First Glimpse of Venice, etc. were the books thrown into the river by the writer. ये वो तमाम किताबें थीं जो कि मुसन्निफ ने दरिया में फेंकी। Now let's have a look on the exercise for the preparation of synonyms in context on destroying books. Our first statement is to burn the book without opening it is like to burn a piece of granite. The underlined word is granite, and the options manuscript, wood, tree or stone, and the right answer is stone. Our second statement is the writer decided to consign the books to the river. The underlined word is consign, and our options are
dispatch, improvise, fill, send for. And the right answer is dispatch. Statement number 3. The writer improvised a sack and filled the books in it. The underlined word is improvised, and our options are packed, bought, managed, opened. And the right answer is managed. Statement number 4. There was a cold nip in the air. Underlined word is cold nip, and our options are coldness, nappy, napkin, navel. And the right answer is coldness. Next statement, statement number 5. The lamps threw their gleams across the smooth, hard road. The underlined word is gleams, and our options are stink, oil, smell, rays. And our right answer is rays. Statement number 6. The writer strode off towards the little coffee stall. And our options are stared, gazed, looked, walked. And the right answer is walked. Statement number 7. The sweeping iron girders of the coffee house were visible. Underlined word is sweeping, and the options are extensive, narrow, dim, faint. And the right answer is extensive. Statement number 8. The sweeping iron girders of the coffee house were visible. Underlined word is girders, and the options are supports, lamps, wafts, looms. And the right answer is supports. Statement number 9. The policeman looked suspicious. The underlined word is suspicious, and your options are certain, doubtful, definite, shaken. And the right answer is doubtful. Statement number 10. He thought that he could bear the investigation. The underlined word is investigation, and our options are tribulation, trial, difficulty, search. And the right answer is search. Next statement, statement number 11. It was the moments when all the implications of his act revealed themselves. The underlined word is implications, and your options are results, deliberation, remuneration, rumination. And your right answer is results. Statement number 12. The writer looked into the faintly luminous swirl of the river. The underlined word is faintly. Your options are dark, shining, lighted up, or dimly. And your right answer is dimly. Statement number 13. The writer looked into the faintly luminous swirl of the river. Underlined word is luminous, and your options are misty, murky, bright, or dim. The right answer is bright. Statement number 14. The writer looked into the faintly luminous swirl of the river. Your options are silence, whirl, stillness, tranquility. And the right answer is whirl. Statement number 15. The writer showed an air of rumination. The underlined word is rumination, and your options are meditation, remuneration, pride, mourning. And the right answer is meditation. Dear students, I hope you have understood the whole lesson. Thank you for watching.